ये होंडा का बैटरी है, होंडा सिटी। ये डाउन हो गया था, तो अभी नॉर्मल बगैर स्टार्टिंग का हमने चेक किया मल्टीमीटर से, तो 11 पॉइंट कुछ बता रहा है, और स्टार्टिंग में चेक किया तो 12.54 यानी कि 54 दिखा रहा था, यानी कि बैटरी सही है और बैटरी वाटर कम था। तो ये हम स्टार्ट करके बैटरी वाटर डालेंगे इसमें, बंद गाड़ी में नहीं डालना, बंद गाड़ी में डालेंगे तो सेल पूरा डिस्चार्ज हो जाएगा, इसलिए स्टार्ट गाड़ी में डालना। स्टार्ट गाड़ी में डालेंगे तो सेल एनर्जी लेवल बना रहेगा सेल का। देखो थोड़ा छेद करना है इसमें ताकि कम गिरे। देख लो ये वो बैटरी वाटर है, कोई ऑर्डर देखा है इसका लेवल का, लेवल पूरा हो गया सब में। सेल में 6 सेल है, 6 के 6 पूरा हो गया। दिखाना है, ये झाग फेंकेगा स्टार्टिंग में तो समझ लो सेल डाउन है। इसका बैटरी चेक करने का तरीका है, इसका ग्रेविटी मीटर भी आता है, उससे चेक हो जाता है। अभी देखो चार्जिंग में ये झाग फेंकेगा, झाग नहीं फेंक रहा है। ओके ये देखो ये किसी किसी सेल में, इस सेल में आ रहा है, इस सेल में भी आ रहा है थोड़ा थोड़ा। ये देखो इस सेल में झाग आ रहा है, इस सेल में भी आ रहा है। ये देखो थोड़ा थोड़ा टाइम में फेंक रहा है, तो ये उबाले मारेगा, बुलबुला मारेगा तो समझ लो कि हमारा सेल ख़राब है। और सेल ख़राब होने की वजह से बैटरी डाउन हो जाता है, तो वीक हो जाता है, इसको कहते हैं डाउन, ख़राब होना। तो सेल जल जाता है अंदर से, कार्बन पकड़ लेता है तो जल जाता है, उसकी वजह से हमारी बैटरी ख़राब हो जाती है। अभी स्टार्ट है गाड़ी, देख रहे हैं नहीं, ऑल्टरनेटर चेक करना है। इसका ऑल्टरनेटर चेक करना है, ऐसे पेचकस लेके चिपका के देखना है, ऐसे चिपक जाएगा और तो मैग्नेट बना रहा है, यानी कि काम कर रहा है, ऑल्टरनेटर पूरा काम कर रहा है। इसी तरीके से चेक करना। ये होंडा वालों की आईडी है। अभी हमने सर्विस किया तो चेक किया इसमें स्पार्क प्लग, कूलेंट, एयर फिल्टर, एसी फिल्टर सब हमने चेक किया। और देखो इंजन ऑयल, एसी फिल्टर का डब्बा पड़ा, पूरा चेक कर लिया। गैस वैस सब, कूलिंग वगैरह सब देख लिया, कूलिंग अच्छा है, लो प्रेशर पाइप पे पूरा चेक कर लिया हमने। इसी तरीके से चेक करना है हर गाड़ी में, है ना। कूलिंग भी देख लिया, लीक नहीं है कहीं से। ये बैटरी का प्रोसेस है, बैटरी काफ़ी दिन खड़ी रहती है, गाड़ियाँ काफ़ी दिन खड़ी रहती है गाड़ियाँ, तो बैटरी डाउन हो जाती है। इसकी वजह से क्या होता है, स्टार्टिंग नहीं होता है, हम सोचते हैं क्या हो गया। तो गाड़ी में सबसे पहले जब बैटरी हम गाड़ी बंद करेंगे तो सारे लाइट को ऑफ कर देंगे, कोई चीज़ जलना नहीं चाहिए। अंदर एक सायरन का बटन आता है, वो भी नहीं जलना चाहिए। कभी पार्किंग लाइट ऑन रह जाता है, कभी कुछ भी, कभी स्टीरियो ऑन रह जाता है। इसकी वजह से बैटरी का प्रॉब्लम होता है। तो उन्हें को चेक करने के लिए हम गाड़ी को लाइट को पूरा ऑफ करेंगे। उसके बाद देखेंगे बीच में गाड़ी स्टार्ट करते रहेंगे, क्योंकि स्टार्ट नहीं करेंगे तो इसकी वजह से क्या होगा, ज़्यादा दिन होने की वजह से बैटरी डिस्चार्ज हो जाएगी। तो इसको चेक करते रहना है। और बैटरी का वाटर जब भी सर्विस हो तो बैटरी का वाटर जरूर चेक करवा देना। वाटर रहेगा तो बैटरी जल्दी वीक नहीं होगा, सूख जाएगा तो सेल जल्दी डाउन हो जाता है, डिस्चार्ज हो जाता है। तो ये सब चेक करते रहना। ओके, करंट दिखाना है सर्विस में, तो बैटरी का करंट वोल्टेज पूरा है या नहीं है, तो ये चेक करना है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करें, कमेंट में बताएं, और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। ओके।